अगर आपको कोई जीव ऐसे कांटे में खुसा हुआ दिखे तो समझ जाना कि ये इस चिड़िया का काम है। इस अनोखी चिड़िया का नाम है श्राइक, जिसे लोग कसाई चिड़िया भी कहते हैं। ये चिड़िया अक्सर अपने शिकार को कांटों में या कांटेदार तार में घुसा देती है। लेकिन क्यों? दरअसल ये चिड़िया जब अपने शिकार को मार देती है तो उसे ऐसे सूली पर लटकाकर चली जाती है, फिर कई दिनों के बाद आकर उसे खाती है। वह ऐसा इसलिए करती है कि अगर कोई जीव यदि जहरीला हो तो इतने दिनों में उसका जहर नष्ट हो जाए। अगर आपको इसी तरह के नॉलेज में इंटरेस्ट है तो हमें फॉलो करें।